हम बात करेंगे हार्ड साउंड की, है ना। हार्ड साउंड क्या, कौन सी साउंड होती है और ये कैसे पता चलता है, इसके बारे में हम थोड़ा बता देते हैं। इसके बारे में थोड़ा मतलब समझ लेते हैं अपन। एक्चुअली में हार्ड साउंड होती क्या है ना। हार्ड साउंड होती क्या है, हार्ड मैकेनिकल एक्टिविटी है। क्या है ये हार्ड साउंड, क्या है ये? एक तरह से मैकेनिकल जो एक्टिविटीज ऑफ हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। ईच कार्डियक साइकिल मतलब ये है, जो 7 फेजेज अपन ने पढ़ी है, तो 7 फेजेज जो पूरा है वो एक कार्डियक साइकिल हो गया। 7 फेजेज जो अपन हो गए एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन से लगा के लास्ट में वो फीलिंग, जो रैपिड फीलिंग है वहाँ तक अपन ने पढ़ा। तो एक कार्डियक साइकिल हो गया वो पूरा, जितने वो 7 फेज पूरी की पूरी आती है। तो उसमें जो वो मैकेनिकल एक्टिविटीज होती है उसमें, है ना, उसकी वजह से हार्ट की जो साउंड सुने देती है उसको क्या कहते हैं, हार्ट साउंड कहते हैं। और ये कैसे साउंड मतलब बनती कैसे है? ये बनती है 3 तरीके से। ये बनती है 3 तरीके से। हार्ट साउंड जो बनती है वो मेनली 3 तरीके से बनती है। एक तो जो हो गया रशिंग ऑफ ब्लड, रशिंग ऑफ ब्लड थ्रू द चैम्बर। रशिंग ऑफ ब्लड मतलब थ्रू द चैम्बर। चैम्बर से जब ब्लड निकलता है ना, जैसे राइट एट्रियम में ब्लड आ गया, लेफ्ट एट्रियम में ब्लड आ गया, तो चैम्बर में जैसे ही ब्लड यहाँ से है तो यहाँ से थोड़ा बहुत तो फ्रिक्शन होते होता है। तो यहाँ से राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल, और राइट वेंट्रिकल से वापस पल्मोनरी से बाहर निकल गया आर्टरी से, और यहाँ से जैसे लेफ्ट एट्रियम में आएगा ब्लड, और लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में आ गया बाई मिट्रियल जो वॉल्व होता है उसके थ्रू उसको पास करके, और वापस एरोटा की तरफ जब ब्लड रशिंग होता है ना, रशिंग द ब्लड, है ना, तो उसकी चैम्बर में जो चैम्बर से निकलता है रशिंग ब्लड, तो उसकी वजह से जो साउंड आती है उसको अपन हार्ट साउंड में करते हैं। उसके बाद में एक तो रशिंग हो गया ब्लड ना, रशिंग ब्लड। दूसरी क्या वजह होती है, एक तो रशिंग ब्लड ये उसकी वजह से आ गया, एक है प्रोड्यूस आइसोमेट्रिक जो कॉन्ट्रैक्शन है, प्रोड्यूस आइसोमेट्रिक जो कॉन्ट्रैक्शन है उसकी वजह से भी हवा जाती है। और थर्ड कौन सी हो गया, एवी वॉल क्लोज। एवी वॉल्स क्लोज, जब वॉल्स ओपन होते हैं तो उस समय कोई भी साउंड, किसी भी तरह की जो साउंड होती है वो कभी नहीं आती जब मतलब ओपन होते हैं, है ना। क्लोज होते हैं वॉल्स, चाहे वो फिर एट्रियोवेंट्रिकल वॉल्स हो या फिर पल्मोनरी वॉल्स हो। जब वॉल्स जब क्लोज हो गए मतलब जब बंद होते हैं, तो वो जो फ्लैप की जो वॉइस होती है ना, जो फ्लैप की जो वॉइस होती है, जब ओपन होगा तब कोई वॉइस नहीं आएगी जब, लेकिन जैसे ही क्लोज हो गए ये वॉल्स, जैसे ये है, अब ये वॉल्स इस तरीके के क्लोज हो गए, क्लोज होते जो इस तरीके की वो साउंड है जो ये आती है। तो 3 तरीके की साउंड है हार्ट की, मतलब तीन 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 जो है, ये 3 की वजह से जो साउंड आती है उसको कहते हैं अपन हार्ट साउंड, है ना। 3 टाइप्स की जो साउंड होगी, एक्टिविटी जो अलग अलग एक्टिविटीज होगी उसकी वजह से जो साउंड आती है उसको कहते हैं अपन हार्ट साउंड। तो फर्स्ट जो साउंड है S1 जिसको कहते हैं अपन, वो किसकी वजह से आएगी? S1 जो साउंड है वो किसकी, वो जो एवी वॉल है, बोथ एवी वॉल मतलब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड। ये वॉल्व जब बंद हो गए तो उसको S1 साउंड कहते हैं अपन। बोथ एवी वॉल जब क्लोज हो गए उसको कहेंगे अपन, क्या कहेंगे अपन? S1 साउंड। और इसकी आवाज कैसी आती है? लब, जो अपन जनरली कहते हैं लब, है ना। और ये कब आती है? एवी वॉल्स जब क्लोज हो गए उस समय जो साउंड आती है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन जब एट्रिया का दोनों का कॉन्ट्रैक्शन प्रेशर दोनों का 60 बढ़ेगा और दोनों कॉन्ट्रैक्शन साथ में हो गए, तो उस समय जो आवाज आती है उसको कहेंगे S1 साउंड। आगे समझ में? अब हो गया S2 साउंड। अब हो गया S2 साउंड, सेकंड साउंड। उसको कौन से साउंड कहते हैं अपन? डब। लब हो गया इसमें,
और डब हो गया इसमें, है ना। और ये साउंड कब आएगी, ये जब दोनों पल्मोनरी जो वॉल्व हो गए, पल्मोनरी वॉल्व जो हो गए, ये जब क्लोज होते हैं तब आती है डब साउंड। यहाँ तक क्लियर है। और स्टेथोस्कोप से सुना जा सकता है, S2 साउंड है वो भी स्टेथोस्कोप से सुनी जा सकती हैं। यहाँ तक कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, है ना। उसके बाद में थर्ड साउंड, ये ब्लड जो है, ये ब्लड जो है थर्ड साउंड कब आती है, S3, जब ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल की तरफ रश करता है। जब ब्लड एट्रियम से, दोनों एट्रियम से वेंट्रिकल की तरफ जब रश करता है, मतलब जब उसमें जाता है बाई स्पीड से, तो उस समय जो साउंड आती है उसको क्या कहते हैं, S3 साउंड। और ये जो साउंड है, ये जो साउंड है स्टेथोस्कोप से नहीं सुनी जा सकती, स्टेथोस्कोप से नहीं सुनी जाती। और ये किससे सुनी जाती है, माइक्रोफोन से। माइक्रोफोन से ये साउंड है वो अपन ऑडिबल कर सकते हैं, ऑडिबल बाय माइक्रोफोन, है ना। इससे स्टेथोस्कोप से, ये दोनों स्टेथोस्कोप से सुनी जा सकती है S1 S2। बट जो थर्ड साउंड है, ये रश करते हैं ना ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल की तरफ, तो ये आवाज़ जो है वो इतनी तेज नहीं होती, ये माइक्रोफोन से ही सुनी जा सकती है। और S4 जो साउंड है, S4 जो साउंड है, ये साउंड कब कब आती है, ये स्पेशली ये ऑडिबल होती है, लेकिन कब आती, कब है ये एट्रियल जो कॉन्ट्रैक्शन होता है, कब आती है, एट्रियल, दोनों एट्रियल जब कॉन्ट्रैक्शन होता है, रशिंग होता है तब S3, कॉन्ट्रैक्शन होता है तब, मतलब जब जोर से कॉन्ट्रैक्शन हुआ, है ना, उस समय जो साउंड पैदा होती है वो S4 होती है। और ये है बाय स्टेथोस्कोप, बाय स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप नहीं सुनी जा सकती। माइक्रोफोन नहीं सुनी जा सकती, तो किससे सुनी जा सकती है ना, माइक्रोफोन से ही नहीं सुनी जा सकती, तो फिर फोनोकार्डियोग्राफी जो होती है उससे सुन सकते हैं। फोनोकार्डियोग्राफी मतलब कार्डियोग्राफी है ना, उससे सुनी जा सकती है। कब होती है, एट्रियम के कॉन्ट्रैक्शन से, जब ब्लड फिल होता है एट्रियम में, उस समय कॉन्टैक्ट होता है, उसके बाद में जो कॉन्टैक्ट होता है उस समय जो आवाज़ आती है वो S4 साउंड की वॉइस होती है।